शेफ्स को दुनिया भर में इतनी इज्जत क्यों मिलती है? भाई वेरी सिंपल, दे आर शेफ्स, वो खाना बनाते हैं, उनके हाथों में कला है, जादू है, दे आर एक्सट्रीमली स्किल्ड। ये जो शेफ वर्ड है ना, ये बहुत ही पावरफुल टाइटल है। एक तो ये इतनी आसानी से किसी को मिलती नहीं है, और जिसे मिलती है वो कभी रिटायर होता नहीं है। इसीलिए कहते हैं अ शेफ नेवर रिटायर्स, नेवर, वंस अ शेफ ऑलवेज अ शेफ। आप चाहे कहीं पे भी काम कीजिए, होटल में, रेस्टोरेंट में, ढाबे में, कोई फर्क नहीं पड़ता यार। आपने देखा होगा एक शेफ कोट की है ना, एक अलग ही पहचान होती है, अलग ही रौनक और इज्जत होती है। रिस्पेक्ट इज ऑलवेज कमांडेड, इट्स नेवर डिमांडेड। ये होता है पावर एक शेफ कोट की। अगर आप एक शेफ हो तो खुश रहिए, क्योंकि आप दुनिया के सबसे बड़े कलाकारों में से एक हो। गर्व से कहिए, फख्र से कहिए।